फ्रेंड्स, मैं आयु माथेरान, जैसे कि आपको पता होगा। तो आज मैं बताऊंगी कि हम लोग जो रेस्टोरेंट में रुके हैं तो उसका खाना कैसा है। ये आलू चाट पापड़ी और ये है बेल। फ्रेंड्स, अभी हम लोग खाते हुए बहुत मज़ा करेंगे। बहुत भूख लगी है। और फ्रेंड्स, आप बताना कि वीडियो कैसा लगा, कमेंट शेयर ज़रूर करना। तब के लिए बाय, और फॉलो करना मुझे।